And my dear students, today I am starting the animal tissue, muscular tissue. In earlier video, we understood about the epithelial and connective tissue. Now, muscular tissue. As you know, that a muscular tissue in your body are of three types, striated, unstriated and cardiac. Okay, so in your body, more than 600 muscles are here and all the muscles can be categorized in three groups. What are these three? So muscular tissue we will understand here. Now first is striated. Striated are also known as skeletal. Skeletal muscles, skeletal muscular tissue. And unstriated are also known as smooth. And cardiac, because of these are present in heart, that's why these are heart muscles. Okay, so skeletal it means these tissue. Skeletal means these muscular tissue which are helpful in these muscles are tightly bound with the bones. That's why they are called skeletal muscles. Okay, these muscles are present in your body like as in hand, in your legs. Hand and legs muscles, limb muscles are skeletal muscles. And they are tightly bound with the bones. That's why they are known as skeletal. Now, unstriated muscles in your body, if you see that alimentary canal is not bounded with your bones or a skeletal system, that's why they are free from the bones and they are known as smooth muscles. And cardiac muscles are the special types of muscles which have the excellent power of contraction and dilation and continuous in a beating form. That's why these are only present in heart muscles. Heart, so that's why they are called heart muscles. Okay, we will make the diagram of these muscles. So striated muscles, see, this is the diagram of striated muscles. It contains the fibers. These are the fibers. And it, the main characteristics of striated muscles is dark and light band. Dark and light band, you are seeing, these are dark band and these are light band. Dark band and light band. And dark band and light band. So these are these are myofibrils. Okay, these are myofibrils. This is nucleus and these are myofibril. इन्हें हम myofibril कहते हैं. ठीक, okay. Now smooth muscles, unstriated muscles. This is the unstriated muscles. You see, it contain nucleus and these are the myofibrils. Okay, this is a myofibril. मसल के फाइबर को मायोफाइब्रिल कहते हैं. कार्डियक मसल, सी द स्ट्रक्चर ऑफ कार्डियक मसल्स. दिस इज इंटरकलेटेड डिस्क. And it also contain the dark band, nucleus, light band. These are dark band and this is light band. Okay, this is dark band, nucleus, this is light band. Okay, now this is dark band, nucleus, this is light band, dark band, nucleus, this is light band. Okay, so now we will do the distinguish here. So these muscles are attached to bones. That's why these are called skeletal muscles. इसीलिए इन्हें हम skeletal muscles कहते हैं. Okay, these are free from the skeletal muscles. These are free from skeletal.
स्केलेटल से फ्री होती हैं एंड फाउंड इन एलिमेंट्री कैनाल। कहाँ मिलती हैं? जैसे एलिमेंट्री कैनाल, जितनी भी इंटेस्टाइन होती हैं, यूरिनरी ब्लैडर होता है, वो सब अनस्ट्राइकेड से होता है। एंड फाउंड इन लिम्स मसल्स, एंड फाउंड इन लिम्स मसल्स। ओके, नाउ प्रेजेंट इन हार्ट, प्रेजेंट इन हार्ट। ओके, दिस इज नाउ फर्स्ट डिफरेंस। सेकेंड, दीज आर सिलेंड्रिकल इन शेप, सिलेंड्रिकल इन शेप। देख रहे हैं हम, ये सिलेंड्रिकल शेप में है। दीज आर स्फेरिकल इन शेप, स्फेरिकल इन शेप। सेकेंड डिस्टिंग्विश, दीज आर इन ब्रांच्ड फाइबर्स। दीज आर इन ब्रांच्ड फाइबर्स। थर्ड पॉइंट देखें, ये है डार्क बैंड, लाइट बैंड। ठीक, डार्क बैंड एंड लाइट बैंड यहां लिखेंगे, डार्क एंड लाइट बैंड आर प्रेजेंट। और इसमें हम देखा है डार्क बैंड एंड लाइट बैंड एब्सेंट, इसमें एब्सेंट होते हैं, डार्क बैंड एंड लाइट बैंड आर एब्सेंट। और इसमें हम देख रहे हैं डार्क बैंड एंड लाइट बैंड आर प्रेजेंट। तीन डिस्टिंग्विश हो गए। फोर्थ देखें, यहां पर मायोफाइब्रिल्स आर मल्टी न्यूक्लेटेड, 1, 2, 3। हम देख रहे हैं एक मायोफाइब्रिल में तीन या ज्यादा न्यूक्लियस होते हैं, तो मल्टी न्यूक्लिएटेड मायोफाइब्रिल्स आर मल्टी न्यूक्लिएटेड। ये कैसे हैं? मल्टी न्यूक्लिएटेड। एंड मायोफाइब्रिल्स आर यूनि न्यूक्लिएटेड, ये यूनि न्यूक्लिएटेड होते हैं। मायोफाइब्रिल इज यूनि न्यूक्लिएटेड, एक न्यूक्लियस है। और यहां हम देख रहे हैं मल्टी न्यूक्लिएटेड, ये भी मल्टी न्यूक्लिएटेड है। देखो मल्टी न्यूक्लिएटेड है ये सब मायोफाइब्रिल्स, मल्टी न्यूक्लिएटेड है। ठीक है, इसमें जो चौड़े वाले जो हैं ये डार्क बैंड है, और जो हल्के वाले हैं वो लाइट बैंड है। ठीक, फिफ्थ नंबर देखें, दीज आर प्योरली वॉलेंट्री। इसका मतलब ये है कि ये हमारे अकॉर्डिंग टू विल काम करते हैं, प्योरली वॉलेंट्री। दीज आर वॉलेंट्री एंड इनवॉलेंट्री बोथ, वॉलेंट्री एंड इनवॉलेंट्री, वॉलेंट्री एंड इनवॉलेंट्री बोथ, इसकी नेचर दोनों होती है। एंड दिस इज प्योरली इनवॉलेंट्री, इस पर हमारा कोई कमांड नहीं है, हम चाहकर भी हार्ट बीट को नहीं रोक सकते। प्योरली इनवॉलेंट्री। तो अभी हमने फाइव डिस्टिंग्विश देखे, इनकी जो सिक्स डिफरेंस में हम कह सकते हैं, इनकी वर्किंग एफिशिएंसी सिक्स डिफरेंस में देखें, इनकी वर्किंग एफिशिएंसी जो है वो 6 to 8 hours है। ये 6 से 8 घंटे काम कर सकते हैं। सिक्स डिस्टिंग में वर्किंग एफिशिएंसी भी 16 to 18 hours, ये 16 से 18 घंटे काम कर सकते हैं। एंड वर्क इसमें सिक्स डिफरेंस में देखें, वर्किंग एफिशिएंसी इज अनलिमिटेड, इट नेवर टायर्ड, अनलिमिटेड। वर्किंग एफिशिएंसी इज अनलिमिटेड, इट नेवर टायर्स। तो ये थे मस्कुलर टिश्यू डायग्राम, तीनों के डायग्राम आप लोग सब देख लें, स्ट्राइटेड अनस्ट्राइटेड कार्डिया। इसके बाद अभी हम देखेंगे नर्वस टिश्यू। ओके, कट करो।
तो अभी हमने स्ट्राइटेड एंड स्ट्राइटेड कार्डियक मसल्स में 6 डिफरेंसेस देखे, सेवन डिफरेंस हम ये देख सकते हैं कि जो कार्डियक मसल्स होती हैं उनमें इंटरकलेटेड डिस्क था, मैंने बताया दिखाया था ना ब्रांच के अंदर देखे इंटरकलेटेड डिस्क। इंटरकलेटेड डिस्क देखिए स्ट्राइटेड में अनस्ट्राइटेड में नहीं होता, तो सेवेंथ पॉइंट यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इंटरकलेटेड डिस्क इज एबसेंट किसमें इन स्ट्राइटेड में, और इंटरकलेटेड डिस्क इज एबसेंट इन अनस्ट्राइटेड, इसमें भी नहीं होता, और इंटरकलेटेड डिस्क इज प्रेजेंट इन कार्डियक मसल्स, इन कार्डियक मसल्स। ओके, तो सेवन डिस्टिंग्विश हमने देखे। अब हम देखते हैं फोर्थ टाइप का टिश्यू है नर्वस टिश्यू, जैसे कि हम जानते हैं और हमने क्लास 9th में और 10th में नर्व सेल का डायग्राम बनाया ही है। तो नर्वस टिश्यू जो है वो नर्व सेल होती है, नर्व सेल यानी जिसे हम न्यूरॉन कहते हैं, न्यूरॉन। अब न्यूरॉन की स्ट्रक्चर हम देखेंगे यहाँ पर, और इसी से हमारा नर्वस सिस्टम बना होता है। नर्वस सिस्टम के अंदर हमारा ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और हमारी स्पाइनल नर्व्स और क्रेनियल नर्व्स आती हैं, जो मेन काम सेंसेशन का करती हैं। लेकिन नर्वस सिस्टम का जो यूनिट है, द यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम इज न्यूरॉन। तो न्यूरॉन का डायग्राम एक बार हम फिर दोबारा से यहाँ पर रिपीट करते हैं। देखिए नाउ सी दिस हियर, दिस इज द नर्व सेल डायग्राम ऑफ नर्व सेल और न्यूरॉन। दिस इज द यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम। एज वी नो दैट नर्व सेल कैन बी डिवाइडेड इनटू 3 पार्ट, साइटॉन, एक्सॉन एंड डेंड्रॉन। एंड साइटॉन इज कंटेनिंग द डेंड्राइट्स, न्यूक्लियस एंड निसिल ग्रेन्यूल। ओके, नाउ दिस इज द साइटॉन। साइटॉन इज कंटेनिंग व्हाट? साइटॉन इज कंटेनिंग डेंड्राइट, न्यूक्लियस एंड निसिल ग्रेन्यूल, ये इसके अंदर आते हैं। निसिल ग्रेन्यूल आर हेल्पफुल इन ट्रांसमिटिंग द सेंसेशन इनटू द साइटॉन पार्ट टू एक्सॉन पार्ट। ओके, नाउ साइटॉन हो गया। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ डेंड्रॉन, यहाँ पर आ गया एक्सॉन पार्ट। एक्सॉन पार्ट इज कंटेनिंग न्यूरिलेमा,
विच इज द कवरिंग मेम्ब्रेन, और इसके बाद इसमें दो फ्लूड होते हैं एंडोप्लाज्म एंड एक्सोप्लाज्म, एंडोप्लाज्म एंड एक्सोप्लाज्म। देखें एंडोप्लाज्म जो है एक्सल फिलामेंट में अंदर की तरफ है और एंडोप्लाज्म बाहर की तरफ है ये। इसके बाद हम देखते हैं डेंड्रॉन, डेंड्रॉन के अंदर आते हैं डेंड्राइट, डेंड्रॉन में आ गए डेंड्राइट और डेंड्रॉन में आ गए साइनेप्टिक नोड, साइनेप्टिक नोड ये है साइनेप्टिक नोड। और यही क्योंकि हम जैसे कि जानते हैं कि हमारी बॉडी की सबसे लंबी सेल नर्व सेल होती है, तो नर्व सेल हमारी बॉडी में एक नर्व सेल से दूसरी नर्व सेल आपस में ज्वाइंट होती है। जैसे सपोज ये एक नर्व सेल है, ठीक, ये हिस्सा हो गया साइटोन, ये हिस्सा हो गया एक्सॉन और ये हो गया डेंड्रॉन। अब बॉडी के अंदर क्या होगा, उसके ठीक नीचे एक नर्व सेल, नीचे दूसरी नर्व सेल होती है, तो यहां पर जैसे दूसरी नर्व सेल में यहां पर ले आऊं तो ये हिस्सा हो गया साइटोन और ये हो गया एक्सॉन और ये हो गया डेंड्रॉन, ठीक। तो यहां पर जंक्शन बन जाता है, यानी दो नर्व सेल के बीच में जंक्शन होता है जिसमें एक नर्व सेल के, एक नर्व सेल का डेंड्रॉन के डेंड्राइट्स और दूसरी नर्व सेल के साइटोन के डेंड्राइट्स आपस में इंटेंगल्ड होते हैं और उसी को हम साइनेप्स कहते हैं। साइनेप्स इज द जंक्शन ऑफ टू नर्व सेल। तो जो सेंसेशन ऊपर से आ रही होती है डेंड्राइट से, सेंसेशन मिसल ग्रेन्यूल के जरिए एक्सन फिलामेंट में ट्रांसफर हो जाती है। इस प्रोसेस को कहते हैं सोडियम एंड पोटेशियम पंप, वो हम अगले चैप्टर, जब आगे के चैप्टर आएंगे उसमें समझेंगे, वो फिजियोलॉजी ऑफ इम्पल्स कंडक्शन में आती है। तो यहाँ पर जिगजैग मैनर में इम्पल्स आती है, इम्पल्स यानी दर्द का एहसास सेंसेशन, और यहाँ आने के बाद साइनेप्टिक नोड में आ जाती है। तो यहाँ जो साइनेप्टिक नोड है, यहाँ पर साइनेप्स से साइनेप्टिक नोड एसिटाइल कोलीन नाम का एंजाइम ट्रांसफर करती है, जिसकी मदद से ये सेंसेशन जो ऊपर से आ रही होती है तुरंत दूसरी नर्व सेल में ट्रांसफर हो जाती है। दैट्स व्हाई एसिटाइल कोलीन इज ए नेम ऑफ एंजाइम एंड इट इज नोन एज न्यूरोट्रांसमीटर, यानी इट ट्रांसमिट द सेंसेशन फ्रॉम वन नर्व सेल टू अनदर नर्व सेल। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि साइनेप्स में कौन सा एंजाइम रिलीज होता है, दैट इज कॉल्ड एसिटाइल कोलीन। उसका काम क्या होता है, इम्पल्स कंडक्शन यानी दर्द के एहसास सेंसेशन को एक नर्व सेल से दूसरे नर्व सेल में ट्रांसमिट करना। देखें हमारी बॉडी में इम्पल्स कंडक्शन की स्पीड बहुत तेज होती है, 120 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से दर्द का एहसास हमारे शरीर में सिर से लेकर पैरों तक, पैरों से लेकर सिर तक और पूरी बॉडी में ये मूव करता रहता है। तो इम्पल्स कंडक्शन कभी नहीं रुकता, हमेशा हमारी बॉडी में ब्रेन से लोअर पोर्शन तक, लोअर पोर्शन से ब्रेन तक, जिसमें हमारी स्पाइनल कॉर्ड मेन रोल प्ले करती है, निचले रिफ्लेक्सेस पैरों के रिफ्लेक्सेस या सेंसेशन स्पाइनल कॉर्ड से होते हुए ब्रेन तक आते हैं और ब्रेन अपने ही ऑर्डर को इम्पल्स कंडक्शन के फॉर्म में ब्रेन से स्पाइनल कॉर्ड से होते हुए बॉडी के लोअर बॉडी ऑर्गन में पहुंचाता है। तो ये है काम नर्वस टिश्यू का, नर्वस टिश्यू का काम है टू ट्रांसमिट द इम्पल्स कंडक्शन। ओके।